हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में। हम चैनल उपचार नुस्खे में रोज़ एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल उपचार नुस्खे को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। आज हम काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक में बात करेंगे। आज हम उन लड़की या लड़कों के बारे में बताएंगे जिनके नाम इंग्लिश अक्षर ए से शुरू होता है। हर किसी के जीवन में उनके नाम का काफ़ी महत्व होता है। हर व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर उनके जीवन में काफ़ी प्रभाव डालता है। नाम के पहले अक्षर से व्यक्ति के बारे में काफ़ी कुछ पता लगाया जा सकता है। हर कोई व्यक्ति अपने नाम के पहले अक्षर से अपना भाग्य जानना चाहते हैं। अपने नाम के पहले अक्षर से ही हर कोई अपने बारे में सब कुछ जान सकता है। अगर आप भी अपने नाम के पहले अक्षर से अपना व्यक्तित्व जानना चाहते हैं तो यहाँ पर हम आपको ए नाम के व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में बताएंगे। अगर आपका नाम ए अक्षर से शुरू होता है तो अपने व्यक्तित्व के बारे में ज़रूर जानें। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ए नाम वाले व्यक्तियों की शारीरिक संरचना कैसी होती है। ये लोग काफ़ी आकर्षक, स्लिम और सुंदर होते हैं। इनकी आंखें बड़ी और सुंदर दिखाई पड़ती हैं। ये लोग दिल से भी काफ़ी अच्छे होते हैं। अब बात करते हैं ए नाम वाले व्यक्तियों का स्वभाव कैसा होता है। ये काफ़ी धैर्यवान होते हैं। इनके अंदर काफ़ी धैर्य होता है। इन्हें आकर्षक दिखने वाले व्यक्ति अधिक पसंद आते हैं। इन लोगों की पसंद काफ़ी अलग और हटकर होती है। इन्हें कुछ चीज़ को पसंद करने में काफ़ी समय लगता है। यह अपनी हर समस्या को काफ़ी अच्छे से सुलझा लेते हैं। ये लोग कभी हार नहीं मानते और हर समस्या का आसानी से समाधान भी निकालते हैं, चाहे वो शिक्षा का मामला हो या करियर का। और अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए हर संभव प्रयास ये लोग करते हैं। इन लोगों को गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है। इन्हें बात घुमा फिरा कर करना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। ये लोग अपने रिश्तों को काफ़ी महत्व देते हैं। ये लोग काफ़ी आलसी होते हैं, जिनसे इनके महत्वपूर्ण काम होते होते रह जाते हैं और फिर बाद में समय खोने का ये लोग अफसोस करते हैं। ये लोग अपनी भावना को कभी जताते नहीं और परिस्थितियों से बचकर निकलने की कोशिश भी करते हैं और अपने विचार हर किसी के सामने रखते हैं। इन्हें आकर्षक दिखना और आकर्षक दिखने वाले लोग ज़्यादा पसंद होते हैं। इनकी खास बात यह है कि ये खुद को किसी भी परिस्थिति में आसानी से ढाल लेते हैं। दोस्तों, अब जानते हैं ए नाम वाले व्यक्तियों का करियर। ए अक्षर वाले व्यक्ति काफ़ी मेहनती होते हैं। ये व्यक्ति अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए काफ़ी मेहनत करते हैं और इन्हें सफलता आसानी से मिल जाती है। ये लोग अपने करियर को लेकर कोई भी समझौता नहीं करते। इसके साथ साथ यह लोग दूसरे लोगों की एडवाइस सुनना भी पसंद करते हैं। ये लोग जिस भी काम में हाथ रखते हैं उसे पूरा करके ही छोड़ते हैं और इन लोगों को अपना काम दूसरों के भरोसे छोड़ना अच्छा नहीं लगता। दोस्तों, अब बात करते हैं ए नाम वाले व्यक्तियों के प्यार के मामले में कैसे विचार होते हैं। ये लोग रोमांस के मामले में जरा पीछे रहना ही पसंद करते हैं, परंतु इसका यह मतलब नहीं कि वे प्यार और अपने करीबी रिश्तों को अहमियत नहीं देते। बस इन्हें इन चीज़ों का इजहार करना पसंद नहीं होता। इनके विचार बिल्कुल खुले होते हैं, चाहे बात रिश्तों की हो या फिर काम की। सच और कड़वी बात भी इन्हें खुलकर कह दी जाए तो ये लोग मान लेते हैं, परंतु घुमा फिराकर या इशारों में कुछ कहना या सुनना ये लोग पसंद नहीं करते। ये जिन लोगों को प्यार करते हैं उन्हें दुखी नहीं देख सकते। उन्हें खुश रखने के लिए ये लोग कोई भी काम करने के लिए तैयार रहते हैं। दोस्तों, यदि आपको हमारे द्वारा बताई गई यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल उपचार नुस्खे को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।